ये आदमी इधर इस पत्ते को साफ कर रहा था। तभी उसका दो दोस्त एक फ्लाइंग मछली पर कुछ संकेत भेजता है, कहते हैं बाहर आ। तभी ये आदमी जाने ही वाला है, लेकिन उस फिश को पकड़ लेते हैं उसका बीवी। फिर उसका दोनों दोस्त दूर से देख रहा था सब कुछ। फिर इस आदमी को उसका बीवी काम पर लगा देते हैं। तभी उसका दो दोस्त सोचते हैं और एक फल की ठेले को लेकर उसकी बीवी के सामने से जाता है। फिर उसका बीवी फल खरीदने के लिए बुलाती है। तभी उसका एक दोस्त उसकी बीवी को फल देता है और दूसरा दोस्त उस फल के ठेले के अंदर उसके दोस्त को छुपा लेते हैं। तभी उसका बीवी सोचता है ये गया किधर। फिर उसका दोनों दोस्त को लेकर भाग रहा था, लेकिन तभी एक पत्थर से टकराती है उस फल की ठेले को और फल की ठेले की बॉक्स जो है वो टूट जाती है और ये आदमी को दिखाई देने लगती है। तभी उसका बीवी देख लेते हैं और ये आदमी फंस जाते हैं और उसका दोनों दोस्त भाग जाते हैं।